إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے اہل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑے عالم تھے اور قیامت تک آپ سے بڑا عالم کوئی پیدا نہیں ہو سکتا، لیکن اس کے باوجود بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صبح اور شام اللہ رب العالمین کی جناب میں دعا کرتے تھے، اللہم انی اسألک علما نافعا، اے اللہ میں تجھ سے نفع بخش علم کا سوال کرتا ہوں، تجھ سے نفع بخش علم مانگتا ہوں، وعملا متقبلا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، اور حلال رزق تجھ سے مانگتا ہوں اور ایسے عمل کی توفیق مانگتا ہوں جس سے تو راضی ہو جائے، جو تیرے یہاں مقبول ہو. یہ دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح بھی پڑھتے تھے، فجر کے بعد اور مغرب کے بعد بھی پڑھتے تھے. قرآن کریم میں اور احادیث میں بہت سارے دلائل ہیں کہ علم کی کتنی اہمیت ہے، علم کتنا ضروری ہے، لیکن صرف ایک اس ایک حدیث پر ہم غور کر لیں اور اس دعا پر غور کر لیں کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مانگتے تھے، تو اسی ایک حدیث سے یا دعا سے اچھی طرح یہ بات معلوم ہوگی کہ علم کی کتنی اہمیت ہے. علم روشنی ہے اور بے علمی جہالت اندھیرا ہے، اور مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ صاحب علم ہو، علم والا ہو، با علم ہو. جہالت اور مسلمان ایک ساتھ جمع ہونا بڑا مشکل ہے، اس لیے ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ علم حاصل کرے. آج میں اس علم کی بات آپ کے سامنے کر رہا ہوں جس علم کو حاصل کرنے اور اس کی روشنی میں عمل کرنے کے نتیجے میں ہماری دنیا اور آخرت بہتر بنے گی، آخرت سمر جائے گی اور قیامت کے دن رسوائی سے بچ جائے گی. یوں تو دنیا میں بہت سارے علوم ہیں اور علم پھیلا ہوا ہے، تو جتنا بھی آدمی حاصل کر لے، جتنا بھی سمیٹ لے، وہ کم ہے. لیکن ضروری کتنا ہے، کتنی جانکاری ہمیں ہونی چاہیے، کتنا علم ہمارے پاس ہونا چاہیے کہ جس کے ذریعے ہماری آخرت سنور جائے، اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے اور دنیا میں بھی ہم بھلائی کے راستے پر چلیں اور آخرت بھی ہماری بہتر سے بہتر ہو جائے. میں نے جو آیت پڑھی ہے ابھی سورہ محمد کی، اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ،
बस इल्म हासिल कर लो, जान लो कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है। मालूम यह हुआ कि अकीदे तौहीद जो इस्लाम की बुनियाद है उसका इल्म हासिल करना हर एक मुसलमान के लिए ज़रूरी है। अकीदे तौहीद की जानकारी, तौहीद उसकी किस्में, उसके तकाज़े और तौहीद के खिलाफ क्या क्या चीज़ें हैं उनकी जानकारी। तौहीद की ज़िद है शिर्क, शिर्क का जानना भी ज़रूरी है कि कौन कौन से उमूर शिर्क हैं जिनसे हमें बचना है। तो तौहीद का इल्म हासिल करना ये हर मुसलमान पर फ़र्ज है, लाजिम है। और ये जान लीजिए कि जब तक अकीदा तौहीद दुरुस्त नहीं होगा कोई भी अमल अल्लाह ताला के यहाँ काबिल कबूल नहीं होगा। ये बुनियाद है तमाम आमाल की कबूलियत के लिए। इसलिए तौहीद को संजीदगी से पढ़ने की ज़रूरत है, समझने की ज़रूरत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को जब कहीं किसी इलाके में भेजते थे दावत के काम पर तो सबसे पहले फरमाते थे कि उन्हें तौहीद की तालीम देना। जब वो तौहीद को समझ लें, अकीदे तौहीद को इख्तियार कर लें तो फिर उन्हें नमाज के बारे में बताना, ज़कात के बारे में बताना, रोज़े और हज के बारे में बताना। तो पहली चीज़ है तौहीद। तौहीद का इल्म हासिल करना हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। दूसरी चीज़ है जो कलमे का दूसरा जुज़ है वो है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानना, उनके बारे में मालूमात हासिल करना, उनका तारुफ हासिल करना और उनकी सुन्नत की पैरवी करना ये मुसलमानों पर लाजिम और ज़रूरी है। इसका इल्म भी मुसलमानों के पास होना चाहिए कि कौन सी चीज़ सुन्नत है और कौन सी चीज़ सुन्नत नहीं है। इत्तबाए सुन्नत का मफहूम क्या है, इत्तबाए सुन्नत का माना और मतलब क्या है, ये जानकारी भी हर मुसलमान के पास होनी चाहिए। एक आदमी तो वो है कि जिसने बाकायदा तफसीर कुरान, हदीस, उसूल तफसीर, अरबी ज़बान, उसूल हदीस, उसूल फ़िक्र, फ़िक्री मसाइल वो बाकायदा पढ़े हैं, तो मैं आज उसकी बात नहीं कर रहा। वो मुसलमान जो काम करते हैं, दुकानदारी करते हैं, तिजारत करते हैं, वो मुसलमान जो मुलाजमत करते हैं, वो मुसलमान जो अब किसी उम्र के हिस्से को पहुंच गए हैं, जवान हो गए हैं, बचपन में नहीं पढ़ पाए, इल्मे दीन हासिल नहीं कर पाए, वो मुखातब हैं, उनके बारे में ये गुफ्तगू है जो गुफ्तगू मैं कर रहा हूँ। जो आदमी किसी दीनी मदरसे में जाकर पढ़ता है उसे तो सब कुछ मालूम हो ही जाता है, वो तो सारी चीज़ें गहराई के साथ पढ़ लेता है। लेकिन जो लोग दीनी मदारिस में नहीं जाते और स्कूलों में तालीम हासिल कर लेते हैं, घर में दीनी माहौल भी नहीं है, उनका क्या होगा, वो कैसे दीन हासिल करें, उनकी दीनी मालूमात कितनी होनी चाहिए। तो बुनियादी चीज़ मैंने आपसे अर्ज़ की, तौहीद का इल्म, इत्तबाए सुन्नत का मफहूम क्या है उसका इल्म जानना भी हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। फिर पांच वक्त की नमाज है, पांचों नमाजें अदा करना मुसलमान के लिए लाजिम और ज़रूरी है, फ़र्ज है नमाज। और ऐसा फरीदा है ये कि जो किसी हाल माफ़ नहीं है। नमाज की फर्जियत में इतना बड़ा मसला है कि मैदान जंग में भी नमाज माफ़ नहीं है, इल्ला ये कि कोई आदमी बेहोश हो जाए, लेकिन जब उसे होश आए तो वो नमाज अदा करे। बेहोशी की वजह से जो नमाजें छूट गई हैं उनको पढ़ना है। तो मैदान जंग में भी है, आदमी भाग रहा है, जंग कर रहा है, वहाँ भी नमाज का वक्त आए तो नमाज पढ़ेगा, भागते भागते पढ़ेगा, एक रकत पढ़ेगा,
लेकिन पढ़ेगा। तो नमाज ऐसा फरीदा है जो किसी हाल में माफ नहीं। लेकिन जरा सोच लीजिए आप, कितने परसेंट मुसलमान नमाज पढ़ते हैं? रमजान गुजर गया, अब शव्वाल का महीना है, मस्जिदों का क्या हाल है? आप और मैं सब अच्छी तरह जान रहे हैं, फजर की नमाज में गिनती के चंद लोग होते हैं, मस्जिद खाली, रमजान में भर रही थी फजर की नमाज, जहां जूते उतारते हैं वहां तक नमाजी, और अब पहली सफ भी पूरी नहीं होती, तीन या चार आदमी, दो चार बूढ़े इमाम और मुअज्जिन, वो सब गायब है, कहां चले गए सब लोग? तो हमारा हाल ये है। और जो लोग पढ़ रहे हैं नमाज, वो भी नमाज के मसाइल से वाकिफ नहीं है, इल्ला माशाअल्लाह। सारे मसाइल नमाज के, जिन जो नमाज की बुनियाद हैं, उनका जानना भी जरूरी है। सजदे सहव के मसाइल हैं, नमाज की अंदर की दुआएं हैं, सही तलफ्फुज़ से दुआओं का पढ़ना है, ये सारी चीजें जरूरी हैं। तो नमाज से मुतालिक मसाइल का जानना भी जरूरी है। इसी तरह ज़कात है, साहिब निसाब मुसलमानों पर फर्ज है, तो साहिब निसाब जो ज़कात निकालते हैं, उनको भी ज़कात के कम से कम बुनियादी और मोटे मोटे मसाइल जानना जरूरी है। इसी तरह रोज़ा है, इसी तरह हज है, ये पांच बुनियादी अरकान हैं इस्लाम के, इनका इल्म हर एक के लिए ज़रूरी है। इतना जानना तो ज़रूरी है कि किन किन चीज़ों की बुनियाद पर नमाज टूट जाएगी और किन मसाइल पर अमल करके नमाज सही हो जाएगी, इतना जानना तो ज़रूरी है। आजकल तो सूरत हाल ये है कि बाजमात नमाज आदमी पढ़ रहा है, इमाम से नमाज में कोई ख़ता हो गई, मसलन उसको दूसरी रकत में तशहुद में बैठना था, वो भूल गया, खड़ा हो गया, तो पीछे से आदमी बोलता अल्लाहु अकबर, उसे ये भी खबर नहीं है 20 साल 25 साल नमाज पढ़ते हो गए कि इमाम की खता पर सुभान अल्लाह कहना है या अल्लाह अकबर कहना है। ये छोटा सा मसला भी आज बहुत सारे मुसलमानों को मालूम नहीं है। तो नमाज के मसाइल जानना भी जरूरी है। नमाज तो रोजाना पढ़नी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद, आपने फरमाया सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली, नमाज इस तरह पढ़ो जिस तरह मुझे पढ़ते हुए देखते हो, जैसे मैं नमाज पढ़ता हूँ तुम्हें उसी तरह नमाज पढ़नी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज सीखनी है, उसकी जानकारी हासिल करनी है, यह हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। अब ये कहाँ से हासिल करें? अब तो हम बड़े हो गए, दुकान पर जाते हैं, सर्विस करते हैं, मुलाजमत करते हैं, खेती करते हैं, कहाँ से सीखें ये सारी चीज़ें? तो कोई मुश्किल नहीं, कोई मुश्किल नहीं है सीखना। आप हजारों रुपए अपने ऊपर खर्च करते हैं, अपने बच्चों के ऊपर खर्च करते हैं, अपने घर पे खर्च करते हैं, साल छह महीने में तफरी के लिए जाते हैं उस पर खर्च करते हैं, तो दीन सीखने के लिए भी कुछ खर्च कीजिए। 15 दिन में 8 दिन में एक आलिम को अपने घर बुलाइए, अगर रोजाना मुमकिन नहीं है तो कम से कम 8 दिन में 1 घंटे के लिए अपने घर बुलाइए और उनको अच्छी खासी उनकी खिदमत कीजिए और उनसे दीन के मसाइल सीखिए। क्या मुश्किल है? कोई मुश्किल नहीं है। उनसे अकीदे तौहीद पढ़िए, इत्तबाए सुन्नत का मफहूम जानिए, नमाज रोजे हज और ज़कात के मसाइल सीखिए, और इसके अलावा भी समाजी मसाइल हैं, माशरती मसाइल हैं, उनकी जानकारी हासिल की। अपने घर में एक छोटी सी लाइब्रेरी बनाइए, घर तो बड़ा शानदार बना लिया, लाखों करोड़ों रुपए घर में लगा दिए, लेकिन ये तौफीक नहीं हुई कि एक अलमारी किताबों के लिए भी खास कर दें कि जहां दीन की बुनियादी किताबें रखी हों और मौके मौके से सुबह में शाम में हफ्ते में 2 दिन में 3 दिन में किसी किताब को निकाल कर पढ़ ले। क्या हम अगर जायदा लें जितने लोग मस्जिद में मौजूद हैं और उनसे पूछा जाए कि आपके घर में सही बुखारी है, आपके घर में तारीख इस्लाम की कोई किताब है, आपके घर में तफसीर की कोई किताब है, तो अक्सर लोग इनकार में जवाब देंगे,
क्योंकि शौक ही नहीं है। हमें कपड़े बनाने का शौक है, हमें महंगी से महंगी सवारी रखने का शौक है, हमें शादियों में ज्यादा से ज्यादा पैसे बहाने का शौक है। ये सारे शौक हैं हमारे और उनमें पैसा बहा रहे हैं हम। अपनी आखिरत सुधारने के लिए कितने पैसे खर्च कर, हमारी आखिरत सुधर जाए, दुनिया समझ जाए, हमें दीन के बुनियादी मसाइल मालूम हो जाए, इसके लिए कितनी मेहनत हम लोग कर रहे हैं, जरा गौर तो करें। तो घर में किसी आलिम को बुलाइए और दीन सीखिए। आप रोजाना टाइम नहीं दे सकते, हफ्ते में एक दिन बुलाइए। हफ्ते में एक घंटा भी आप लगा लेंगे तो चंद हफ्तों में आप बहुत सारी चीजें सीख जाएंगे। करके तो देखें, कितने लोग हैं जिन्होंने कुरान नादरा पढ़ा है, कुरान मजीद पढ़ते हैं लेकिन उनका तलफ्फुज़ सही नहीं है, तजवीद के बुनियादी उसूल नहीं जानते। उन्हें चाहिए कि वो अपने कुरान को सही करें। उनके घर के करीब कोई मस्जिद है, वहां इमाम साहब से टाइम ले लें। हम आपके पास ईशा के बाद आ सकते हैं, मगरिब बाद आ सकते हैं, हमारा कुरान सुन लीजिए। कीजिए मेहनत जहां हमें मालूम होता है कि फला जगह हम काम करें तो नफा होगा, फायदा होगा, उसके लिए हम दौड़ते हैं, भागते हैं, मालूमात भी करते हैं। आज तरक्की का दौर है, नई नई चीजें आ रही हैं, टेक्नोलॉजी नहीं आ रही है, तो नई टेक्नोलॉजी की मालूमात आदमी हासिल करता है। मेरे भाइयों, दीन क्यों नहीं सीखते, दीन का बुनियादी इल्म क्यों हासिल नहीं करते, गौर करें इस पर, मेरी गुजारिश पर। इसी तरह मेरे भाइयों, इल्मे दीन हासिल करने का एक जरिया तो मैंने ये बताया कि अपने घर किसी आलिम को बुलाइए या आप उनकी मस्जिद में जाइए जैसे मुमकिन हो। दूसरा ये है कि मसाजिद में दरसे कुरान दरसे हदीस के जो हलके होते हैं, नहीं होते तो होने चाहिए, फजर की नमाज में दरसे कुरान का अहतमाम हो, इमाम साहब कुरान का दर्स दें, ईशा में हदीस का दर्स दें, तो उन हलकों में बैठना। अब फजर की नमाज में आते नहीं तो दरसे कुरान वो बेचारा किसको देगा और कौन सुनेगा और कौन हासिल करेगा, दो आदमियों के सामने तो इमाम साहब दरसे कुरान देने से रहे। मेरे भाइयों, फजर की नमाज में मस्जिद में हाजिरी दें, और इमाम साहब अगर दर्स नहीं दे रहे तो गुजारिश करें उनसे कि आप दो चार आयतों का दर्स दे दिया करें, दो चार आयतों का तर्जमा सुना दिया करें, इल्म में इजाफा होगा। तो इल्म हासिल करने का ये भी एक जरिया है कि आप दरस कुरान दरस हदीस के हलके मसाजिद में जो मुनक़िद होते हैं उनमें शिरकत करें। कहीं महाना प्रोग्राम होता है, किसी मस्जिद में महीने का दावती प्रोग्राम है आपके इल्म में है, तो जाइए वहां जाकर कुछ ना कुछ हासिल होगा। लोगों में बड़ी बेहिसी है, कितने लोग तो समझ लेते हैं दो चार मसले उन्हें मालूम हो तो हम तो बहुत कुछ जानते हैं, हमें क्या जरूरत है कहीं किसी इज्तिमा में जाने की, कहीं किसी प्रोग्राम में शिरकत करने की, हमें क्या जरूरत है, हम तो सब कुछ जानते हैं। तो ये खाम ख्याली है और शैतानी वसवसा है। सबसे बड़ा आलिम तो अल्लाह रब्बुल आलमीन है, और इंसानों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ा आलिम ना कोई आया है ना आएगा, लेकिन इसके बावजूद अल्लाह के नबी इल्म नाफे के लिए अल्लाह से दुआ करते, नफा बख्श इल्म। तो इल्म हासिल कीजिए जो जराए आज के दौर में मौजूद है। इसी तरह मेरे भाइयों, उलमा से राबते में रहिए, उलमाए किताब व सुन्नत, जो उलमा किताब व सुन्नत के मुताबिक दीन की ताबीर व तशरीह करते हैं फहमे सलफ के मुताबिक, उनसे जुड़े रहिए, उनसे मुंसलिक रहिए। कोई नई बात आपके इल्म में आती है तो उनसे पूछ लीजिए, उसकी वजाहत मालूम कर लीजिए। अगर आप उलमा से दूर होते जाएंगे तो जान लीजिए कि फिर कोई भी गुमराही किसी भी सूरत में आपका शिकार कर लेगी। और आज बहुत सारे गुमराह लोग मुख्तलिफ जराए से लोगों का शिकार कर रहे हैं। एक साहब ने कहा, साहब यूट्यूब भी तो आजकल इल्म हासिल करने का जरिया है। हाँ है, यूट्यूब भी इल्म के हसूल का जरिया है आज के जदीद दौर में, लेकिन खतरनाक भी उतना ही है। एक आम आदमी को अंदाजा नहीं होता कि यूट्यूब पर वो जिसे सुन रहे हैं
उसका मनहज क्या है, उसका अकीदा और उसके अफकार और ख्यालात क्या हैं, वो हमें क्या बताना चाह रहा है, किस सम्त में ले जाना चाह रहा है, ये एक आम आदमी को पता नहीं होता। इसलिए बड़ी होशियारी की जरूरत है। बहुत से सादा लोग नौजवान शिकार हो जाते हैं YouTube पर बैठे हुए लोगों की बातों से। अब माँ कोई पगड़ी बांध के बैठा है, कोई लंबा चोगा बांध के बैठा है, किसी की बहुत बड़ी दाढ़ी है, किसी का कुछ है, तो इन सब चीज़ों से मरूब नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं। ये मालूम करें कि इसका मनहज क्या है, इसका अकीदा क्या है, ये किस तरफ दावत दे रहा है, इसकी दावत का आखिर क्या है, कहाँ जाएगी इसकी दावत। जो दावत सही दावत है उसको कुरान करीम ने बयान किया है। कुरान करीम की दो आयतें मैं इस सिलसिले में आपके सामने रखता हूँ। अल्लाह ने फरमाया, वमन अहसनु कौलम मिम्मन दा इलल्लाह वामिला सालिहा वकाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन। उससे अच्छी बात किसकी होगी जो अल्लाह की तरफ बुलाता हो। वमन अहसनु कौलम मिम्मन दा इलल्लाह, जो अल्लाह की तरफ बुलाता हो उससे बेहतर बात किसकी होगी। वकाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, और कहता हो कि मैं मुसलमानों में से हूँ, फरमा बरदारों में से हूँ। तो जिसकी दावत दावत इल्लाह है, अल्लाह की तरफ दावत है, उसकी दावत हक है, उसकी दावत सही है। दूसरी आयत सूरह यूसुफ की है, जिसमें फरमाया गया, कुल हाली सबीली अदउ इल्लाह अला बसीरतिन अना व मन इत्तबअनी व सुभानल्लाह व मा अना मिनल मुशरिकीन। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए, आप कह दीजिए, हाज़िही सबीली, ये मेरा रास्ता है, अदउ इल्लाह, मैं अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाए इल्लाह थे, अल्लाह की तरफ बुलाने वाले थे। आप कह दीजिए ये मेरा रास्ता है, क्या रास्ता है, मैं तुम्हें अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ, अला बसीरतिन, इल्म के साथ, रोशनी के साथ, बसीरत के साथ, अंधेरे में नहीं, रोशनी के साथ, अना व मनित तबानी, मेरा यही तरीका है और मेरे मुत्तबेइन का, मेरे पैरोकारों का भी यही तरीका है, व मा अना मिनल मुशरिकीन, और मैं मुशरिकीन में से नहीं हूँ। तो मेरे भाइयों, YouTube से भी इल्म हासिल हो जाता है, लेकिन वहाँ किससे इल्म हासिल करें, किससे इल्म लें, तो इल्म उससे लीजिए जो किताब व सुन्नत को फहमे सलफ के मुताबिक बयान करता हो, सहाबा के फहम के मुताबिक, ताबईन के फहम के मुताबिक, अपने अकल को मेयार ना बनाता। जो आदमी ये कहे कि मैं ये मानता हूँ और आज तक ये किसी ने बताया ही नहीं है, समझ लीजिए कि उसके यहाँ गुमराहियाँ भरी हुई। क्यों कि 1450 बरस तकरीबन हो गए हैं कुरान करीम के को नाजिल हुए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आए हुए, दीन मुकम्मल हो गया, मुहद्दिसीन ने, उलमा ने, फुकहा ने इस दीन को मुरत्तब कर लिया और इस दीन को आगे पहुंचाया। तो जो आदमी उन सारे असलाफ की मेहनतों पर पानी फेर रहा हो, ये कहता हो कि आज मेरी तहकीक ये है, मेरी मालूमात ये है, इससे पहले किसी ने नहीं बताया, समझ लीजिए वो जाहिल भी है और गुमराह भी है। ऐसे आदमी को सुनने की जरूरत नहीं। जो आदमी कुरान मजीद की आयात पढ़े, उनकी तफसीर सहाबा कराम के हवाले से और मुफस्सिरीन के हवाले से बयान करे, वो सही है। इसी तरह हदीस का मफहूम, तो किसी भी यूट्यूबर के गुमराही से बचने का ये मेयार है। इसी तरह आप देखें, आज के दौर में एक आदमी बयान करता है और उसकी जबान भी बड़ी अच्छी है, बहुत सादा जबान बोलता है, लोग इससे भी मरूब होते हैं, भाई बात तो समझ में आती है, बहुत सादा जबान बोलते हैं, लेकिन एक आम आदमी को पता नहीं कि उसमें कितना जहर भरा हुआ है, वो कहाँ ले जाना चाह रहा है। एक आदमी आयत का नंबर भी बता रहा है, फला सूरा आयत नंबर फला, हदीस बुखारी हदीस नंबर फला, मुस्लिम हदीस नंबर फला, अबू दाऊद हदीस नंबर फला,
अब एक आम आदमी सुनकर सोचता है कि भाई क्या बात है, तो बहुत बड़ा आलिम मालूम होता है, तो हदीस का नंबर बता रहा। हमने तो बड़े बड़े उलमाए किराम से तकरीरें सुनी हैं, कोई नंबर नहीं बताता। कहते हैं अल्लाह के रसूल ने फरमाया, सही बुखारी में है, सही मुस्लिम में है, नंबर कोई नहीं बता रहा। इसकी इतनी गहरी मालूमात है कि नंबर भी बोल रहा। लेकिन अक्सर लोगों का हाल क्या है कि वो घर जाकर चेकिंग नहीं करते हैं, चेक नहीं करते हैं कि इसने जिस नंबर की हदीस बयान की है उस हदीस में वो बात है भी या नहीं जो ये बयान कर रहा है। अच्छा, अब चेक कैसे करें? घर में तो किताब है नहीं, किताब होगी तो पढ़ा नहीं आता, अब क्या करेंगे? हम तो जी सुन सकते हैं बस। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि उलमाए कराम से राबते में रहें, फिर आप किसी आलिम के पास जाइए, किताब व सुन्नत का इल्म रखने वाले आलिम के पास, और उनसे कहिए जी फला नंबर हदीस मैंने सुनी है, जरा आप बता दें इसका माना और मतलब क्या है, इसमें क्या यही बातें बयान की गई। तो क्रॉस चेकिंग जब आप करेंगे तो बहुत सी हकीकतें वाजे हो जाएंगी। जो लोग बयान करते हैं इधर उधर बैठकर, और आजकल तो बड़े चैनल हैं, कादियानियों के चैनल चल रहे हैं, वो भी कुरान हदीस बयान कर रहे हैं, अहले बिदत के चैनल चल रहे हैं जो कबर परस्ती की दावत देते हैं, उनके भी चैनल चल रहे हैं, वो भी कुरान हदीस बयान कर रहे हैं। तो एक आम आदमी सोचता है ला कुरान हदीस सारे बयान कर रहे हैं, सारे बुखारी का नाम ले रहे हैं, मैं करूं तो क्या करूं? तो ये मेयार है, सुन लीजिए, वमन अहसन कौलम मिम्मन दा इलल्लाह, जो अल्लाह की तरफ बुलाए उससे बेहतर बात कोई नहीं है। दावत देने वाले की दावत का की इंतहा कहाँ है, दावत कहाँ खत्म हो रही है, ये देखने की जरूरत है। एक आदमी दावत दे रहा है और वो कहता है फला साहब फला साहब फला साहब फला साहब, बहुत सारे लोगों के वास्ते बयान करता है, कहाँ जाकर खत्म हो रही है? फला साहब पर, उसके ऊपर नहीं मालूम। अच्छा, एक और साहब बैठे हैं, उनकी दावत उनकी अपनी जात से शुरू हो रही है, ऊपर कोई है ही नहीं जिन्होंने वो अफकार बयान किए हो, और उनसे ऊपर कोई नहीं, ये नए हैं ये अफकार बयान करने वाले, ये भी रद्द होनी चाहिए। जिसकी दावत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचती है उसकी दावत हक है। जिसकी दावत ये मेयार है हक को पहचानने का, कि जिसकी दावत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जा रही है उसकी दावत सही है। जो बीच में अटक गया कहीं भी किसी भी शख्सियत पे अटक गया कि अब इससे ऊपर तो नहीं जी, हम नहीं जानते इससे ऊपर, हम तो बस यही आकर रुक गए, तो समझ लीजिए वो दावत सही नहीं है। तो इसलिए मेरे भाइयों, इल्म हासिल करना जरूरी है, और सही इल्म हासिल करना जरूरी है, इल्म नाफे का हासिल करना जरूरी है। इसलिए जो जराए आजकल हो सकते हैं उन लोगों के लिए जो कारोबार में मसरूफ हैं, जो मुलाजमत कर रहे हैं, जो मजदूरी कर रहे हैं, उनके लिए भी मौके हैं इल्म के हुसूल के, अगर वो तवज्जो दें और संजीदगी इख्तियार करें और कल अल्लाह के सामने खड़े होने से डरें। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए इल्म दीन हासिल करने की, इल्म नाफे के हुसूल की, और उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की। अकूल कौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु काना गफ्फार।